नमस्कार। आज हम लोग असंक्रामक रोग का दूसरा वीडियो कंप्लीट करेंगे। पहले वीडियो में हमने 5 से 6 प्रमुख रोगों के बारे में बताया था। आज ये इसका दूसरा लेक्चर है और साइंस सीरीज का 17वां लेक्चर है। तो इसमें प्रमुख रूप से असंक्रामक रोगों के विषय में बताया जाएगा, जो कि पिछले वीडियो में व्याख्या पूर्वक इसके विषय में जानकारी दी गई थी कि असंक्रामक रोग कौन कौन से होते हैं, इसकी परिभाषा क्या होती है। चलिए इसे देरी न करते हुए कंप्लीट करते हैं। सर्वप्रथम देखते हैं एनीमिया। एनीमिया सुनने में तो बहुत छोटा सा नाम है, लेकिन इससे लगभग सभी एग्जाम में 1 से 2 क्वेश्चन जरूर आते हैं। खासकर सबसे पहली लाइन पूछी जाती है कि एनीमिया किस कारण से होता है। तो एनीमिया खून की कमी से, एनीमिया नामक रोग खून की कमी से होता है, और खासकर खून की कमी में लौह तत्व की कमी से, ब्लड में लोहे के गुण के कम होने की कमी से एनीमिया रोग होता है। लौह तत्व यानी आयरन जिसको कहते हैं, लौह तत्व या आयरन, इसको रासायनिक भाषा में Fe कहा जाता है। तो लौह तत्व या आयरन या Fe की कमी से एनीमिया रोग होता है। ये किसमें कमी होती है? तो ब्लड में। जब ब्लड में इन तत्वों के गुण कम होने लगे तो वह व्यक्ति एनीमिया का शिकार होना प्रारंभ हो जाता है। तो सबसे प्रमुख कारण यही पूछा जाता है कि सबसे प्रमुख कारण क्या है एनीमिया होने का। तो सबसे प्रमुख कारण है ब्लड में लौह तत्व की कमी का होना, एनीमिया रोग को प्रदर्शित करता है। अब हम लोग एनीमिया के लक्षणों के बारे में जानते हैं कि एनीमिया किन किन लक्षणों से होता है। लक्षणों की बात करें तो इससे पहले थोड़ा खून की कमी के बारे में समझ लेते हैं कि खून की कमी किस प्रकार होती है, किन कारणों से ब्लड की कमी इस व्यक्ति के शरीर के अंदर होती है या पाई जाती है। तो सर्वप्रथम हम लोग देखते हैं कि कुपोषण में जो व्यक्ति होता है वह गरीबी के कारण, जो कुपोषण है वह खासकर गरीबी के कारण होता है, क्योंकि गरीबी जब होगी तो संतुलित आहार नहीं मिलेगा। तो जब संतुलित आहार नहीं मिलेगा तो किसी भी व्यक्ति का शरीर स्वस्थ नहीं हो सकता है। जब उस व्यक्ति का शरीर स्वस्थ नहीं होगा तो उसे हम लोग कुपोषण कहते हैं। कि ऐसी स्थिति जब व्यक्ति का शरीर स्वस्थ ना हो अर्थात अस्वस्थ रहे तो उसे कुपोषण का नाम दिया जाता है। उसमें कभी किसी शरीर का मतलब कि कोई सा अंग बड़ा होना या पतला होना या पेट का अंदर की ओर झुकना, तो ये प्रमुख लक्षण इसमें देखे जाते हैं। तो सबसे कमी इसमें होती है ब्लड की। तो ब्लड किन कारणों से कम होता है? तो इसका पहला कारण है कुपोषण। कुपोषण किन कारणों से होता है? अभी बताया है कि इसका प्रमुख कारण है गरीबी। कुपोषण का प्रमुख कारण है गरीबी, क्योंकि गरीबी में संतुलित आहारों की कमी होना, क्योंकि संतुलित आहार नहीं होगा, पोषण तत्व नहीं होंगे तो कुपोषण जैसे रोग उत्पन्न होते हैं। और अगर अगले बात करें तो लड़कियों को लड़कों की अपेक्षा कम संतुलित आहार, कम पोषक तत्वों वाला आहार तथा भोजन की मात्रा कम दिया जाना, क्योंकि अभी भी हमारे भारत देश में लड़कों और लड़कियों में बहुत ही भेदभाव किया जाता है, जो कि अब वर्तमान में प्रमुख विभिन्न क्षेत्रों में विभिन्न प्रकार की योजनाओं को चलाकर लड़कियों को अधिक से अधिक प्रोत्साहन दिया जा रहा है कि ज़्यादातर योजनाएं लड़कियों के प्रति लागू की जा रही हैं ताकि लड़की आगे बढ़कर अधिक से अधिक विकास कर सके। अभी तक तो हरियाणा में सबसे कम लिंगानुपात
देखा जाता था, लेकिन वहाँ पर कुछ प्रमुख योजनाएं चलाई गई हैं, जैसे बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान जैसी प्रमुख योजनाएं चलाई गई हैं, और इसके अलावा नारी शिक्षा योगदान। तो ये प्रमुख योजनाएं चलाई गई हैं जिसके कारण लड़कियों को अधिक से अधिक प्रोत्साहन दिया जा रहा है। जबकि पहले क्या था कि इन सभी योजनाओं से लड़कियों को वंचित रखा जाता था। तो अब लड़कियों को क्षेत्र में बढ़ावा करने के लिए जो केंद्र सरकार है वो अधिक से अधिक, तथा राज्य सरकार केंद्र सरकार दोनों मिलकर अधिक से अधिक योजनाएं के माध्यम से लड़कियों को शिक्षित कर रही हैं और आगे बढ़ा रही हैं। अब लड़कियां लड़कों के साथ कदम से कदम मिलाकर सभी क्षेत्रों में अपना विकास कर रही हैं, चाहे वो शिक्षा का क्षेत्र हो, चाहे सुरक्षा का क्षेत्र हो, या विभिन्न प्रकार के सभी क्षेत्रों में। मतलब अब लड़कियों को ऐसा कोई भी क्षेत्र नहीं बाकी जहाँ पर उनको जाने की इजाज़त ना हो। जबकि पहले क्या था कि पहले उन्हें सुरक्षा के क्षेत्र में एवं अन्य नौकरियों में उनको भर्ती करना, रिजर्वेशन देना जैसी समस्याएं बहुत ही थी। मतलब उनको वहाँ पर जाने की अनुमति नहीं थी। लेकिन अब प्रत्येक देश लड़कियों के प्रति जागरूक हो रहा है और उनको भी लड़कों के साथ कदम से कदम मिलाने के लिए प्रेरित कर रहा है, और ऐसा सभी देश कर रहे हैं। भारत ही नहीं बल्कि भारत के अलावा विश्व में भी सभी देशों ने अब इसके प्रति जो कदम है, जागरूकता है, वह उठा ली है और इसको प्रेरित कर रहे हैं। जैसे अभी तक अगर हम लोग सऊदी अरब की बात करें, जो एक खाड़ी देश है, वहाँ पर जो ज़मीनी स्तर है बहुत ही कम है, अर्थात जो कम के अपेक्षा कि वहाँ पर भारत की अपेक्षा खेती वगैरह नहीं की जाती है। वहाँ का प्रमुख स्रोत पेट्रोलियम है। पेट्रोलियम वहाँ का प्रमुख स्रोत है, जो ही उनकी आर्थिक स्थिति का प्रमुख आधार माना जाता है। तो सऊदी अरब, कुवैत जैसे देशों में अभी तक लड़कियों को बाहर निकलना, सिनेमा घरों में जाना तथा गाड़ियाँ चलाना की अनुमति नहीं थी। उनको वहाँ पर इन सभी कार्यों पर प्रतिबंध था। लेकिन वहाँ की गवर्नमेंट ने भी जब अन्य देशों में देखा कि लड़कियों के प्रति कितना जागरूक हो रहा है, तो उसने भी वहाँ पर ये सभी प्रतिबंध हटा दिए। अब वहाँ पर भी लड़कियाँ ड्राइविंग कर सकती हैं, महिलाएं ड्राइविंग कर सकती हैं अर्थात गाड़ियाँ चला सकती हैं, और लड़कियाँ सिनेमा घरों में भी जा सकती हैं। तो इस प्रकार से वहाँ पर भी प्रतिबंध हटा दिए गए हैं और लड़कियाँ मैच भी देख सकती हैं। तो ये सभी प्रतिबंध वहाँ की गवर्नमेंट ने भी लड़कियों के प्रति हटा दिए हैं। तो अब लगभग सभी देश लड़कियों को बढ़ावा देने के लिए अधिक से अधिक प्रोत्साहन कर रहे हैं। अब हम लोग इसका अगला लक्षण देखते हैं, तो मसूड़ों में लाली की कमी होना। जो मसूड़े होते हैं उनमें लाली की कमी अगर दिखाई दे तो भी उसमें एनीमिया के गुण पाए जाते हैं। तथा अगला है आँख की पुतली के अंदर के हिस्से में लाली कम होना। जो आँख होती है, आँख का पुतली का अंदरूनी हिस्सा, अर्थात आँख की पुतली है, जैसे मान लीजिए पुतली है आँख की, इसके जो अंदरूनी हिस्सा होता है ये, तो इसका लाल होना। अगर यह हिस्सा सफ़ेद है तो फिर एनीमिया के प्रभाव हो रहा है, तो इसका लाल होना बहुत ज़रूरी है। तो इसके अगर लाल में कमी है, लाली कम है, तो फिर एनीमिया का शिकार वह व्यक्ति है। अगला बात करें तो सफ़ेद तथा चपटे नाखून, जो नाखून है, नेल है, वो अपेक्षाकृत सफ़ेद हों और चपटे हों, अर्थात उभरे हुए ना हों, अर्थात समतल हों, उभरे हुए ना हों। और इसके अलावा पीली त्वचा को होना, जो स्किन है हमारी वो पीली होना एनीमिया का लक्षण दर्शाता है। तो एनीमिया के ये प्रमुख लक्षण हैं। और भी इसके लक्षण हैं, जैसे
गर्भ अवस्था के दौरान या डिलीवरी के दौरान अधिक से अधिक खून आना, इसमें भी एनीमिया का लक्षण देखा जाता है कि अधिक से अधिक खून आना। और कभी कभी बवासीर में भी खून आना जैसी समस्याएं एनीमिया रोग में देखी जाती हैं। और एनीमिया रोग कुछ ऐसे भी होते हैं जो वंशानुगत भी होते हैं, अर्थात वंशानुगत बीमारियों के कारण भी होते हैं कि अगर वंश में, यानी कि अगर उसकी पीढ़ी दर पीढ़ी, जैसे किसी व्यक्ति के अगर पिताजी के पिताजी यानी बाबा या दादा में एनीमिया के गुण हैं तो उसमें भी एनीमिया के गुण पाने की संभावना देखी जाती है। इस प्रकार इनका वंशानुगत भी क्रम चलता है। तो ये सभी लक्षण एनीमिया में पाए जाते हैं। और अगर खून की कमी के कारण होने वाली परेशानी हम लोग देखें तो इनमें कमजोरी और थकान जैसी संभावनाएं देखी जाती हैं कि खून की कमी होगी तो कमजोरी अवश्य होगी और कमजोरी होगी तो थकान भी होगी। तथा इसके अलावा इसमें सांस लेने में भी तकलीफ होती है। जब जो लोग एनीमिया से ग्रसित होते हैं उनको सांस लेने में भी तकलीफ बहुत अधिक होती है, अर्थात उनकी सांस रुक रुक के आती है, कभी मंद गति से तो कभी तीव्र गति से। इस प्रकार उनके सांस में रुकावट प्रकट होती है। तो सांसों में रुकावट प्रकट होना भी एनीमिया का कारण समझा जाता है। तो इसलिए सबसे प्रमुख इसमें कारण है कि खून की कमी पर विशेष ध्यान देने की जरूरत है। एनीमिया के रोग में सबसे अधिक जरूरत है खून की पर ध्यान देना, यानी ब्लड के ऊपर ही एनीमिया का रोग निर्भर है। तो यह सबसे ज़्यादा पाई जाने वाली बीमारी है। जो एनीमिया है यह सबसे अधिक पाई जाने वाली बीमारी है। लोगों में इसका प्रसार बहुत अधिक देखने को मिलता है, इससे लोगों को बहुत अधिक कष्ट भी होता है, क्योंकि बीमारी होगी तो कष्ट भी होगा भी, चाहे जो भी बीमारी हो लोगों को कष्ट जरूर होगा। और लोगों में इसकी अगर बात करें तो जानकारी के अभाव के कारण इसका जानकारी का अभाव भी होता है। तो लोगों में जानकारी के अभाव के कारण इसे पहचानना भी मुश्किल होता है। फिर अगर जानकारी नहीं होती है तो पहचानना भी मुश्किल होता है। जैसे आँख की पुतली के अंदर के हिस्से में लाली अगर नहीं है तो एनीमिया का शिकार है, लेकिन लोग इन चीज़ों पर ध्यान नहीं देते हैं। क्यों? क्योंकि इसकी जानकारी ही नहीं होती। तो प्रमुख रूप से जानकारी होना, अगर जानकारी है तो जानकारी ही बचाव है। तो इस प्रकार बहुत से रोग हैं जिनकी अगर जानकारी प्राप्त हो जाए तो उनसे बचा जा सकता है। तो इसके लिए अगर खून की कमी से पीड़ित लड़की, इसके लक्षण उसमें भी देखे जाते हैं कि अगर कोई लड़की खून की कमी से पीड़ित है और जब वह गर्भवती होती है तो उसकी जान को बहुत अधिक खतरा हो सकता है। कि अगर किसी महिला या लड़की के गर्भवती होने की स्थिति में अगर उसके अंदर खून की कमी है, यानी एनीमिया के लक्षण हैं, तो उसकी जो जान जाने का खतरा 90% बना रहता है। लेकिन इन सभी संभावनाओं पर लोग ध्यान नहीं देते हैं और जिसके बाद इसका विपरीत परिणाम निकलता है। तो इन पर बहुत जानकारी होना चाहिए और लोगों को भी इसके प्रति जागरूक करना चाहिए ताकि अधिक से अधिक लोगों की जान बचाई जा सके। तो गर्भवती होने के बाद भी खून की कमी को ठीक करना मुश्किल होता है। पहले तो संभव है, लेकिन उसके बाद प्रसव के दौरान खून की कमी को पूरा करना बहुत ही मुश्किल होता है। नामुमकिन नहीं, लेकिन मुश्किल होता है। तो इसलिए ज़रूरी है कि किशोरावस्था से ही, जब किशोरावस्था हो, यानी कि शादी के दौरान से ही पहले से ही उसके खान पान में अच्छी नियम बरतना चाहिए। उसका खान पान अच्छा होना चाहिए ताकि उसकी खून की कमी ना हो सके और प्रसव के दौरान किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम ना हो सके। अगला बात करें इसके बचाव की, तो इसमें गहरे हरे रंग की पत्तेदार सब्जियां खाएं। इसमें जो सब्जियां होती हैं खासकर
सब्जियां अनेक प्रकार की होती हैं, लेकिन सब्जियों में भी ऐसी सब्जियां जो अधिक गहरे हरे रंग की हों, ऐसी सब्जियां जो अधिक से अधिक उनका रंग जो है बहुत अधिक गहरा हो, उन सब्जियों का सेवन इस बीमारी में खाना बहुत ही लाभदायक होता है। तो गहरे हरे रंग के सब्जियों की अगर हम लोग बात करें तो जैसे पत्तेदारों भी, जैसे पालक हो गया, जैसे पालक, बथुआ, पालक हो गया, बथुआ हो गया, कुल्फा, तो और भी अनेक सरसों और चौलाई, सरसों भी ले सकते हैं इसमें, एक चौलाई भी होता है। तो ये प्रमुख 4-5 जो किस्में हैं पत्तेदार सब्जियों की, इनका सेवन अधिक से अधिक करना चाहिए। अगर कोई व्यक्ति इनका सेवन अधिक से अधिक करता है तो उसको इस बीमारी से प्रभाव बहुत कम रहता है, अर्थात अगर पहले से कर रहा है नियमित रूप से तो ये बीमारी उसको होगी ही नहीं। तो इस प्रकार से इन सब्जियों का अधिक से अधिक सेवन करना चाहिए। इनमें पालक, बथुआ, कुल्फा, सरसों, चौलाई जैसी पत्तेदार सब्जियां होती हैं। अगला बात करें तो खाना लोहे की कढ़ाई में बनाना चाहिए, क्योंकि लोहे की कढ़ाई में खाना बनाने से उसमें लौह के तत्व मिश्रित हो जाते हैं, अर्थात आ जाते हैं। तो खाना सदैव लोहे की कढ़ाई में बनाना चाहिए, जो कि देखने में तो नापसंद लगता है, लेकिन उसका स्वाद यानी टेस्ट बहुत अच्छा होता है तथा उसमें लोहे के गुण भी मौजूद हो जाते हैं। इसलिए खाना लोहे की कढ़ाई में ही बनाना चाहिए। और अगर बात करें तो चीनी की जगह पर ज़्यादातर गुड़ का प्रयोग करना चाहिए, तथा अगर इस प्रकार गुड़ ना पसंद हो तो गुड़ और इमली का मिश्रण करके भी इसको खाया जा सकता है, जो कि बहुत अधिक एनीमिया में लाभकारी होता है। तो ये प्रमुख कुछ इम्पोर्टेंट बातें हैं जो एनीमिया से बचा सकती हैं। और भी बात करें जो मांसाहारी लोग हैं तो वो लोग मछली, मुर्गा और अंडे भी इनका सेवन कर सकते हैं, कि सेवन करने से भी एनीमिया रोग में काफ़ी हद तक छुटकारा पाया जा सकता है। तो इस प्रकार से ये एनीमिया रोग हमारा कंप्लीट हुआ। और अब अगला देखते हैं मिर्गी, क्योंकि अधिक डिटेल में जाने से फिर जो वीडियो है ये अधिक लंबा हो जाएगा, और अधिक लंबा वीडियो होने से ज़्यादा परिश्रम करना पड़ेगा, मतलब कि फिर लोग इस पर ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं। तो इसलिए बस जो जितना पर्याप्त है यानी जितना इम्पोर्टेंट है बस उसी को पढ़ना चाहिए, और उसी से क्वेश्चन आने की संभावना ज़्यादा रहती है। तो इस प्रकार से हम लोग एनीमिया को कंप्लीट कर चुके हैं। अब आगे देखते हैं जो है मिर्गी। मिर्गी नाम सुनने में तो बहुत हिचकिचा जैसा महसूस होता है, लेकिन मिर्गी रोग भी एक खतरनाक भयंकर रोग होता है। यह भी इतनी शीघ्रता से ठीक होने वाला रोग नहीं होता है। तो मिर्गी रोग में हम लोग खासकर देखते हैं कि जो व्यक्ति होता है उस व्यक्ति को बार बार दौरे पड़ते हैं। इसका मतलब हुआ कि वह व्यक्ति जो इस मिर्गी नामक रोग से ग्रसित है उसको दौड़ने के बाद चक्कर आना, अर्थात पहले तो वह दौड़ता है उसके बाद चक्कर खाकर गिर पड़ना ही मिर्गी रोग कहलाता है। अगर मिर्गी रोग की बात करें तो इससे ग्रसित व्यक्ति को दौड़कर चक्कर आना, अर्थात तो मिर्गी से जो ग्रसित है वो पहले दौड़ेगा फिर चक्कर खाकर जमीन पर गिर पड़ेगा। इस प्रकार से मिर्गी रोग में
व्यक्ति को दौड़कर चक्कर आते हैं, कि बार बार दौड़ता है वह व्यक्ति। तो अगर इसके लक्षण की बात करें तो पहले थोड़ा हम लोग मिर्गी को अच्छी प्रकार से समझ लेते हैं कि मिर्गी क्या होता है, और इसको कहीं कहीं पर इसका अन्य नाम भी देते हैं लोग, और अनेक प्रकार की कुरीतियाँ भी इनमें शामिल कर देते हैं। तो हमें इनसे बचना चाहिए और ख़ासकर इसको समझना चाहिए। तो मिर्गी कब होता है कि अगर किसी व्यक्ति को बार बार दौरे पड़ते हैं तो इसे मिर्गी रोग कहते हैं। पहला पॉइंट यह है कि अगर किसी व्यक्ति को बार बार दौरे पड़ते हैं तो इससे हम लोग मिर्गी की डिफिनेशन अर्थात परिभाषा देते हैं। और मिर्गी रोग है वह भी शरीर से अन्य रोगों के समान एक सामान्य होता है। अन्य रोगों के समान यह भी रोग होता है जो कि एक सामान्य अवस्था में होता है, लेकिन खासकर देहातों में या अन्य स्थानों पे या शहरों में इसको लोग अन्य नज़रों से देखते हैं। यानी लोग इसको समझते हैं कि उस पर किसी देवी देवता या भूत प्रेत या जादू टोना का प्रभाव है। अगर कोई व्यक्ति अचानक से दौड़ जाता है और फिर चक्कर खाकर गिर पड़ता है तो उसको लोग जादू टोना भूत प्रेत जैसी अफवाहों से उसको देखते हैं। तो ऐसा नहीं करना चाहिए, जबकि इसका संबंध इससे कुछ नहीं होता है, क्योंकि वो तो मिर्गी रोग से ग्रसित है, उसके कोई डिसीजेस हैं, लेकिन वहाँ के लोग उसको अनेक बाधाओं में डाल देते हैं और उसको देवी देवताओं भूत प्रेतों में शामिल कर देते हैं, जिससे उसको बहुत कष्ट होता है, कभी कभी मृत्यु भी हो जाती है। तो ऐसा करना नहीं चाहिए। तो मिर्गी रोग होने पर मरीज को सर्वप्रथम नज़दीकी स्वास्थ्य केंद्र पर ले जाना चाहिए, और या फिर अगर न उपलब्ध हो तो जिला अस्पताल में उसको एडमिट कराना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के अनुसार उसका उपचार करना चाहिए। तो मिर्गी के रोगी को सड़क पर या तालाब या किसी पानी के पास या आग के पास अकेला नहीं छोड़ना चाहिए, क्योंकि ऐसा होने से उसकी जान को खतरा अधिक से अधिक होता है। क्योंकि मिर्गी से ग्रसित व्यक्ति को इतना अधिक घबराहट उसके अंदर प्रकट होती है, जब उसको दौड़ाता है तो वह इन प्रमुख चीज़ों के सामने ही दौड़ता है कि अगर कहीं आग जल रही है तो फिर उधर ही दौड़ेगा, या कहीं तालाब है तो तालाब में जाएगा, या कहीं सड़क रोड वगैरह ऐसा स्थान है तो उधर दौड़ेगा। तो इस प्रकार से जो इससे ग्रसित व्यक्ति है उसको सड़क, तालाब, पानी एवं अन्य दुर्घटनाओं जैसे मतलब कि दुर्घटनाओं से बचना चाहिए। जहाँ पर ये चीज़ें हों वहाँ पर उसको कभी भी अकेला नहीं छोड़ना चाहिए, क्योंकि यह बहुत ही खतरनाक होता है। और भी हम लोग बात करें तो ऐसी जगह में दौरा पड़े तो दुर्घटना का खतरा बहुत अधिक होता है। अब हम लोग लक्षणों की बात करें तो ये तो थोड़ा हो मिर्गी के विषय में बेसिक जानकारी, क्योंकि बेसिक जानकारी होना बहुत ही अच्छा होता है। इससे जो हम लोग आगे पढ़ते हैं वो विचार कॉन्सेप्ट सीधे क्लियर माइंड में प्रवेश कर जाते हैं। तो इसलिए किसी भी डिसीज़ का या किसी भी बीमारी का जो बेसिक आधार है वो कंप्लीट होना बहुत ही आवश्यक होता है। अगला लक्षण की बात करें हम लोग तो इसमें प्रमुख लक्षण है कि चक्कर खाकर ज़मीन पर गिर जाना। इससे ग्रसित व्यक्ति जो होता है उसको अचानक से वह दौड़कर चक्कर खाता है और ज़मीन पर गिर पड़ता है, और कभी कभी बेहोश भी हो जाता है। उसके दांत बन जाते हैं, दांत गिरते हैं और गिरने के कारण बन जाते हैं। हाथ पैरों का अकड़ जाना, अगर उस समय किसी व्यक्ति को पकड़ ले तो फिर उस व्यक्ति को छुड़ाना संभव नहीं है, अर्थात छुड़ा नहीं सकता है, इतना अधिक कठोर हो जाता है हाथ पैर। तो इस प्रकार से प्रमुख कारण है चक्कर खाकर जमीन पर गिर जाना। दूसरा कारण की बात करें, इसमें अचानक पूरे शरीर का ऐंठ जाना, झटके लगना जैसा महसूस होता है, जैसे करंट के झटके लगा दिए गए। तो ऐसा प्रतीत होता है इस बीमारी में कि अचानक पूरा शरीर
ऐंठ जाता है और झटके लगते हैं, जैसे स्प्रिंग के समान झटके लगना। और भी इसके लक्षण की अगर बात करें तो इससे ग्रसित जो व्यक्ति होता है, रोगी होता है, वह एकटक घूरता रहता है। मतलब अगर जिसको देखेगा तो उसी को देखता रहेगा, यानी बिना पलक झपके कुछ समय तक, मतलब पलक झपकेगा ही लेकिन कुछ समय तक बिना पलक झपके उसको ही देखता रहेगा। सबसे बड़ी पहचान ये होती है। और आंखें बहुत कम झपकना या बहुत अधिक झपकना भी इसका प्रमुख लक्षण समझा जाता है। तो ये प्रमुख लक्षण हो गए। और भी इसके अलावा लक्षण कुछ हैं, जैसे आंखों के सामने अंधेरा सा छा जाना। आंखों के सामने अंधेरा सा छा जाना कि अगर किसी को देख रहा है तो उसकी आंखों के सामने धुंधलापन, अंधेरा छा जाता है, यह भी लक्षण माना जाता है। तो ये प्रमुख लक्षण हो गए। अब इसके अगर हम लोग बचाव की बात करें तो इसमें रोगी को आग, पानी या अन्य दुर्घटना से बचाना चाहिए। रोगी को सदैव आग, पानी या अन्य दुर्घटना से बचाना चाहिए। और ऐसी स्थिति में अगर उस व्यक्ति को दौरा आए तो रोगी को आराम से बिस्तर पर लिटा देना चाहिए और उस पर पंखे से हवा करनी चाहिए ताकि उसको थोड़ा ठंडक महसूस हो सके। और उसने जो कपड़े पहने हो उसको ढीले कपड़े पहनाने चाहिए। और दौरे के बाद, जब दौरा आए तो उसके बाद करवट से लिटा देना चाहिए, कि व्यक्ति को करवट के बल लिटाना चाहिए, जिससे कि जो मुंह की लार है वह बाहर निकल सके। जो लार है अगर करवट लिटाएंगे तो जो मुंह की लार है वो अंदर नहीं जाए, अर्थात बाहर निकल सके। इसका मतलब यह हुआ कि इससे ग्रसित अगर रोगी है तो उसको पानी नहीं पिलाना चाहिए। पानी पिलाना बहुत ही खतरनाक होता है। इसी कारण उसको पेट के बल लिटा देना चाहिए, जिससे जो मुंह में लार वगैरह हो, किसमें लार निकलती है तो लार वगैरह हो बाहर की ओर निकल सके। तो इस प्रकार से लार बाहर निकल सके, यानी मुंह के अंदर प्रवेश ना कर पाए, क्योंकि इससे जान का खतरा बहुत अधिक बना रहता है। और भी सावधानियां होती हैं कि दौरे के समय पानी अथवा दवा नहीं खिलाना चाहिए। कि अगर किसी व्यक्ति को जो मिर्गी से ग्रसित रोगी है उसको दवा नहीं खिलाना चाहिए। और भी है कि दौरे के समय मुंह में पानी न डालें, न ही दवा खिलाएं, तथा जबड़ों को बलपूर्वक, क्योंकि दांत एकदम बंध जाते हैं, जो दांत हैं एकदम बंध जाते हैं, तो दौरे के समय रोगी को मतलब बलपूर्वक दांतों को खींचना नहीं चाहिए, अर्थात बलपूर्वक उसका मुंह नहीं खोलना चाहिए। तो ये कुछ बचाव संबंधी सावधानियां हैं जो बरतनी चाहिए। और भी लोग यहाँ कुछ अफवाह मानते हैं, लोग जूते भी सुंघाते हैं, तो ऐसा नहीं करना चाहिए। इससे कोई इसको फर्क नहीं पड़ता है, बाकी ये एक अफवाह होती है, तो ऐसा नहीं करना चाहिए। और जैसे ही दौरा ख़त्म हो जाए उसको डॉक्टर के पास परामर्श लेकर उसका इलाज कराना चाहिए। तो ये प्रमुख हुई दौरे संबंधी लक्षण, जानकारियाँ और बचाव, जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट थी और ख़ासकर ये एग्ज़ामों में पूछी जाती हैं और बहुत ही आवश्यक होती हैं। अब हम लोग नेक्स्ट बात करें तो विकलांगता, यानी डिसबिलिटीज। तो विकलांगता को बात करें अगर, तो इसमें शरीर के किसी भी अंग का ठीक से कार्य न करना। अगर किसी व्यक्ति के शरीर के किसी भी अंग का ठीक से कार्य न करना तो उसे विकलांगता की श्रेणी में रखा जाता है। अब इसके लक्षणों की बात करें तो लक्षणों में हम लोग देखते हैं कि देखने संबंधी समस्या, कि इस जो व्यक्ति विकलांगता से ग्रसित होगा तो उसको या तो देखने संबंधी समस्या होगी, या फिर सुनने संबंधी समस्या हो सकती है, या फिर बोलने संबंधी समस्या हो सकती है कि वह व्यक्ति ठीक से देख नहीं सकता है। कि जैसे मान लो स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी कितनी होती है, 25 सेंटीमीटर। स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी यानी कि जो व्यक्ति ठीक प्रकार से देख सकता है
उसकी दूरी होती है 25 सेंटीमीटर। तो वह व्यक्ति ठीक से देख नहीं सकता है तो भी उसको विकलांगता की समस्या मानी जाती है। और अगर वह ठीक प्रकार से सुन नहीं सकता है तो भी विकलांगता की समस्या मानी जाती है। इसी प्रकार ठीक प्रकार से बोल नहीं सकता है कि तब भी उसको विकलांगता की समस्या मानी जाती है। और चलने फिरने में कि अगर वह एक पैर से लंगड़ा रहा है या दोनों पैर से अपंग है या चलने में उठक बैठक जैसा करता है तो फिर उसको अपंग माना जाएगा। या किसी हाथ का टूटना, किसी हाथ का कार्य न करना या आँख का कार्य न करना, ये सभी अपंगता के उदाहरण हैं। इसी प्रकार मानसिक विकास ठीक से नहीं होने की समस्या भी होना, तो उसका ठीक प्रकार से माइंड काम न करना, दिमाग काम न करना, तो उसको क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, तो उसको विकलांग मानते हैं। जैसे पागल व्यक्ति को क्या कहेंगे? विकलांग, क्योंकि उसका जो मानसिक है वो ठीक प्रकार से कार्य नहीं करता है, तो विकलांग की श्रेणी में रखेंगे। तो इसी प्रकार और भी बात करें तो चलने फिरने में समस्या भी होती है। अब इसके हम लोग बचाव की बात करें, और भी बहुत सी समस्या हैं जो कि एग्जाम की दृष्टि से इतना इम्पोर्टेंट नहीं है। अब हम लोग बचाव की बात करें तो इसमें कृत्रिम अंगों का प्रावधान, कि अगर वह व्यक्ति का पैर टूटा है तो उसे कृत्रिम पैर का प्रावधान कराना भी इसका समाधान है। या कोई हाथ टूटा है तो कृत्रिम हाथ का लगवाना। इसी प्रकार सुनने की मशीन व ट्राइसाइकिल का प्रयोग करना, अर्थात अगर उसको सुनाने में कोई दिक्कत है तो सुनने की मशीन लगाना। इसी प्रकार ट्राइसाइकिल अर्थात 3 पहिए वाली साइकिल का प्रयोग करना, 3 पहिए वाली साइकिल का प्रयोग करना। तो इस प्रकार हम लोग इससे बच सकते हैं। अब अगला बात करें तो सिकल सेल एनीमिया। एनीमिया का ही एक जो गुण है, यानी कि इसको उसका छोटा भाई समझते हैं। तो एनीमिया के समान भी एक रोग होता है जिसको कहते हैं सिकल सेल एनीमिया। इसमें क्या होता है? इसमें खासकर किस्म की खून की कमी होती है। इसमें जो एक खासकर खून होता है, मतलब कि खून की कमी ज़्यादा होती है। एनीमिया में जो एनीमिया है उसमें खून की कमी हल्की होती है, लेकिन इसमें खून की कमी बहुत अधिक होती है। इसकी खासकर यह पहचान है। अब हम लोग इसके लक्षणों की बात करें तो इसमें अत्यधिक खून की कमी होने से शरीर सफ़ेद दिखता है। कि अगर कोई व्यक्ति सिकल सेल एनीमिया से ग्रसित है तो उसको अत्यधिक खून की कमी जब हो जाएगी तो फिर उसका शरीर अपेक्षाकृत सफ़ेद दिखेगा। दूसरा बात करें तो इसमें जल्दी थक जाना। इससे ग्रसित व्यक्ति जल्दी से थक जाता है, हाँफने लगता है, उसका दिमाग कार्य नहीं करता है, तथा सांस फूलना, खान पान में कमी होना, कि उसको सही समय पर भूख न लगना, या भूख लगना भी तो अधिक से अधिक खाना न खा पाना, या अपेक्षाकृत कम खा पाना, तो ये लक्षण दिखाई देते हैं। अगला लक्षण की बात करें तो बार बार बुखार आना तथा सर्दी होना, और अगर बच्चे हैं तो उनका विकास रुक जाना, यानी इसमें कोई बच्चा नाट्य रह जाता है तो कोई इतना बड़ा रह जाता है, इस प्रकार उनका या फिर किसी अंग का विकास न होना, तो ये सभी लक्षण दिखाई देते हैं। अब इसके बचाव की बात करें तो इसमें प्रमुख बचाव है कि जो सबसे प्रमुख बचाव है वह बचाव यह है कि अगर यह रोग किसी व्यक्ति को या किसी स्त्री को शादी के पहले यानी किशोरावस्था में, तो फिर उसको उस स्थिति में टेस्ट कराना चाहिए, उसके बाद ही उसको शादी करनी चाहिए। क्योंकि ऐसा नहीं करने से इसके जो लक्षण हैं उसकी आने वाली संतानों में देखने को मिलते हैं। इस प्रकार उसको टेस्ट कराना चाहिए। दूसरी बात, पानी को अधिक से अधिक पिए। इससे ग्रसित अगर रोगी है तो उसको पानी अधिक से अधिक पिलाना चाहिए। नंबर तीसरी बात, हरी सब्जियां खाएं और थकान से खासकर बचें। कि थकान वाला कार्य ना करें, यानी अधिक से अधिक मेहनत ना करें।
अधिक से अधिक ना दौड़ें, ना चलें। और सेवन में यानी आहार के रूप में खासकर हरी सब्जियों का ही प्रयोग करें। तो ये हो गया सिकल सेल एनीमिया। इसमें और भी बहुत से लक्षण हैं, लेकिन डिटेल में जानने की जरूरत नहीं है। अगला देखते हैं 10 नंबर, उच्च रक्तचाप अर्थात बीपी हाई। यानी ब्लड प्रेशर हाई, इसे कहते हैं उच्च रक्तचाप, हाई ब्लड प्रेशर। उच्च रक्तचाप को हाई ब्लड प्रेशर कहते हैं अंग्रेजी में। खासकर लोग बीपी एच से इसको समझते हैं। और तो बीपी एच चाहे हो, चाहे उच्च रक्तचाप हो, चाहे हाई ब्लड प्रेशर हो, इन तीनों को एक ही नाम है, इन तीनों के एक ही नाम है। तो इसमें क्या होता है, अधिक मोटा होना, कि इससे ग्रसित व्यक्ति अधिक मोटा होता है। और आनुवंशिक भी हो सकता है, यह बीमारी जो है आनुवंशिक भी हो सकती है, अर्थात पीढ़ी दर पीढ़ी भी चल सकती है, यह हो सकती है। तो आनुवंशिक मतलब पीढ़ी दर पीढ़ी भी यह बीमारी हो सकती है। तो इस बीमारी का प्रभाव पीढ़ी दर पीढ़ी भी हो सकता है, कि अगर किसी व्यक्ति की दादी में है तो उस व्यक्ति के मतलब कि उस व्यक्ति को भी हो सकती है, या किसी महिला की वह बीमारी है तो उसकी नानी में हो सकती है, अर्थात उसकी माँ की माँ में हो सकती है, या उसकी माँ में हो सकती है। तो इस प्रकार ये आनुवंशिक यानी जेनेटिक्स बीमारी है जो अधिक से अधिक खतरनाक होती हैं। अब अगला हम लोग देखते हैं इसके लक्षणों की बात करें। लक्षणों में हम लोग देखते हैं कि छाती में तकलीफ या दर्द होना। तो छाती का इसमें खासकर मध्य हिस्सा है, उसमें अधिक से अधिक तकलीफ होना दिखाई देता है। तो छाती का मध्य का हिस्सा है, उसमें अधिक से अधिक तकलीफ होती है। और खासकर सिर दर्द, इसमें सिर दर्द बना रहता है। इसका प्रमुख कारण है सिर दर्द और छाती में तकलीफ होना। जबकि दूसरा लक्षण की बात करें तो इसमें चक्कर आना, कि इससे ग्रसित व्यक्ति में चक्कर बहुत जल्दी आ जाते हैं, क्योंकि टेंशन, उसका जो दिमाग है तनावग्रस्त होता है, इसके कारण उसको समय समय पर चक्कर जैसे गुण महसूस होते हैं। तो इस प्रकार से इसमें चक्कर भी आते हैं, और कभी कभी दिल का दौरा भी पड़ जाता है। यानी कि इतना खतरनाक होता है कि दिल के दौरा भी पड़ने की इसमें समस्या दिखाई देती है। कभी कभी दिल का दौरा भी पड़ जाता है। और अगर हम लोग बात करें तो इसमें लकवा भी मार जाता है, कि लकवा भी इसमें मार जाता है। तो लकवा मारने की भी समस्या इसमें दिखाई देती है। और भी बात करें तो कानों में सनसनाहट होना, कि जो कान है इनमें आवाज़ का सुनाई न देना, आवाज़ की जगह पर सनसनाहट सुनाई देना, कभी कभी सन की आवाज़ सुनाई देना भी इसका प्रमुख लक्षण माना जाता है। अब हम लोग इसके बचाव यानी नियंत्रण अर्थात रोकथाम की बात करें तो इसमें रोकथाम के लिए हम लोग देखते हैं कि अधिक मात्रा में नमक नहीं खाना चाहिए। सबसे प्रमुख कारण है कि इसमें अधिक मात्रा में नमक नहीं खाना चाहिए। दूसरा बात कि दवाई अपनी मर्जी से बंद नहीं करनी चाहिए, कि अगर डॉक्टर के द्वारा हम लोग इसका इलाज करवा रहे हैं तो फिर उसको थोड़ी सी राहत मिलने पर अपने मन मुताबिक उस दवाई का सेवन बंद नहीं करना चाहिए, तथा समय समय पर डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए और चेकअप कराना चाहिए अर्थात जांच करानी चाहिए। और भी बात करें तो तंबाकू, शराब और अन्य मादक पदार्थों का सेवन भी नहीं करना चाहिए।
इसी प्रकार सही समय पर खाना खाना चाहिए। सबसे प्रमुख लक्षण है सॉरी बचाव है कि सही समय पर खाना खाना चाहिए, क्योंकि सही समय पर खाना न खाने से अपच जैसी समस्या बनी रहती है और इससे हमारा जो पोषण स्तर है निम्न हो जाता है। इस कारण सही समय पर खाना खाना चाहिए। और भी बात करें तो डॉक्टर की सलाह के अनुसार जांच कराई जानी चाहिए और दवाई जारी रहने देनी चाहिए। ऐसा नहीं कि थोड़ा सा भी लाभ मिलने पर दवाई बंद कर दें। तो दवाइयों को जब तक डॉक्टर ना कहे तब तक उसको बंद नहीं करना चाहिए। और इसमें खासकर तनाव से बचना चाहिए अर्थात टेंशन से बचना चाहिए। और इसके लिए आप बच्चों के साथ समय बिता सकते हैं, अच्छी नींद ले सकते हैं और वजन पर नियंत्रण करना चाहिए ताकि अधिक से अधिक मोटापा ना हो सके। तो मोटापा होगा तो सांस बहुत धीरे से आएगी, क्योंकि इसमें पेट फूल जाता है। इस प्रकार अधिक मोटापा नहीं होना चाहिए और इसमें नियमित रूप से व्यायाम भी करना चाहिए, जिसके लिए परफेक्ट व्यायाम हो, जिनमें सांस का ज़्यादातर यूज ना होता हो। ऐसे व्यायाम करने चाहिए ताकि ब्लड प्रेशर हाई ना हो सके। और अधिक से अधिक फल एवं सब्जियों का सेवन करना चाहिए, क्योंकि फल और सब्जियां खाने से मानसिक टेंशन है वो खत्म हो जाते हैं। और जब मानसिक टेंशन नहीं रहेगी तो रक्तचाप नहीं होगा अर्थात बीपी हाई नहीं होगा। तो आप लोगों को कैसा लगा ये हमें बताइएगा, ताकि इसको हम और अधिक बेहतर बनाने की कोशिश कर सकें। और अच्छा लगे तो आप इसे सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए। तो मिलते हैं अगले लेक्चर में कुछ अन्य महत्वपूर्ण डिसीजेस को लेकर, जो इसका अंतिम वीडियो होगा। धन्यवाद।